हेलो गाइस एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक बम के। इस वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट और यूजफुल होने वाली गाइस। फाइनली इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं, आप अपने टेक्नो पोवा 7 के फ़ोन में या टेक्नो पोवा 7 प्रो फ़ोन यूज करते हैं तो उसमें भी कोई भी साउंड प्रॉब्लम है, वॉल्यूम प्रॉब्लम है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है इस वीडियो में बताने वाले हैं। सबसे पहला काम होगा गाइस, आपको अपने फ़ोन के सेटिंग्स में आना है। फ़ोन के सेटिंग्स में आने के बाद आप जो है थोड़ा नीचे चले आइएगा। नीचे आने पे एक ऑप्शन बीच में दिख रहा होगा स्पेशल फंक्शन नाम से, आप इस पर क्लिक करिए। अगर ये ऑप्शन नहीं है तब भी कोई दिक्कत नहीं, आगे दूसरा भी तरीका आपको बता रहे हैं। यहाँ पे आप आ सकते हैं सेटिंग के द्वारा। आप थोड़ा नीचे देखिएगा, एक ऑप्शन है एक्सेसिबिलिटी का सबसे नीचे, इस पर हम क्लिक करते हैं। एक्सेसिबिलिटी पे क्लिक करने के बाद और थोड़ा नीचे आते हैं। नीचे आने पे एक ऑप्शन आप लोगों के फ़ोन में देखने को मिल जाएगा सिस्टम कंट्रोल नाम से। अभी यहाँ पे नीचे आते हैं और ये देख सकते हैं यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, सॉरी एडजस्टमेंट या ऑडियो एडजस्टमेंट। इसमें आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा मोनो ऑडियो नाम से। अगर ये ऑप्शन अवेलेबल नहीं है, नहीं आपको दिख रहा है, सबसे ऊपर सर्च सेटिंग आपके फ़ोन में होता है, वहाँ पे डायरेक्ट आप लिख दीजिए मोनो। मोनो लिखेंगे, मोनो ऑडियो नाम से ऑप्शन मिल जाएगा। आप मोनो ऑडियो के ऑप्शन पे क्लिक करिएगा। मोनो ऑडियो को आप यहाँ से ऑन कर दीजिएगा। मोनो ऑडियो को ऑन करने के बाद जो ये नीचे का ऑडियो बैलेंस है, आप कोई अपने फ़ोन में म्यूजिक चला लीजिए और ऑडियो बैलेंस को राइट साइड करिए, लेफ्ट साइड या सेंटर में करिए। आप देखिए आपके फ़ोन में कहाँ पे बेटर साउंड मिल रहा है, सेंटर में या साइड में, वहीं पे करके इसको छोड़ दीजिएगा ऑडियो बैलेंस को। इस तरीके से आपकी वॉल्यूम या तो बोले साउंड प्रॉब्लम दोस्तों सॉल्व हो जाएगी।